पेरेंट्स अक्सर मुझसे पूछते हैं कि डॉक्टर साहब 3 से 4 साल के बच्चे को कौन सा कफ सिरप दे सकते हैं। सच्चाई यह है कि 4 साल से छोटे बच्चे को कोई भी कफ सिरप नहीं देना चाहिए। इनसे बच्चों को उल्टी, चक्कर, ज्यादा नींद आना या सांस लेने में तकलीफ जैसे साइड इफेक्ट हो सकते हैं। इसलिए WHO और इंडियन एकेडमी ऑफ पीडियाट्रिक्स कहती है 4 साल से छोटे बच्चे को OTC कफ सिरप बिल्कुल ना दें। तो फिर करें क्या? दिन में कम से कम 2 बार हल्की भाप दिलवाइए, नॉर्मल सलाइन नेजल ड्रॉप डालिए ताकि नाक साफ रहे, गुनगुना पानी या सूप दीजिए, डिहाइड्रेशन नहीं होना चाहिए, कमरे की हवा को मॉइस्ट रखें, ह्यूमिडिफायर या पानी का कटोरा रख सकते हैं, और अगर खांसी ज़्यादा बढ़ रही है और बच्चा ठीक से सांस नहीं ले पा रहा तो फौरन अपने डॉक्टर से मिलिए। याद रखिए, छोटे बच्चों को खांसी का इलाज सिरप नहीं बल्कि हाइड्रेशन, नेजल केयर और पेशेंस है। बिना डॉक्टर की सलाह के कभी कोई दवाई ना दें।